चीफ़ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस ज़फ़र अहमद राजपूत ने कहा है कि सनत भर के ताली इदारों में स्काउट यूनिट का कयाम लाज़मी करार दिया जाए ताका हम मुस्तबिल के लिए अच्छे मेमार तैयार कर सकें वो सिंध बुआई स्काउटस एसोसिएशन के ज़ेरहतम स्काउटस ऑडिटोरियम में जश्न आज़ादी की तकरीबात के अफ्ताह के मौके पर मुनदा स्काफ़ डे की तकरीब से बहैसत मेहमान खसूस ख़िताब कर रहे थे तकरीब से सूबाई कमिश्नर जस्टिस रिटायर्ड हसन फिरोज़ और सूबाई सेक्रेटरी सैयद अख्तर मीर ने भी खिताब किया इस मौके पर डीजी कॉलेजेस प्रोफेसर नवीद रब इंटरमीडिएट बोर्ड कराची के सबक़ नाजिम इम्तहानत इमरान चिश्ती अनवर अली भट्टी और दीगर भी मौजूद थे कायम मकाम चीफ जस्टिस ने मज़ीद कहा कि स्काउटस मुस्तबिल के मीमार है उन्हें चाहिए कि अच्छे मुआरे की तश्ल के लिए बनियान अलमरसूस को मशलरा बनाएं ताकि कौम एक सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह मरका हक के लिए मुतहद हो जाए उन्होंने मज़ीद कहा कि स्काउटस मुआरे में खामोश रहकर जो खदमात अंजाम दे रहे हैं मेरी ख्वाहिश है कि एक दिन जरूर उन्हें इसका सिला मिलेगा सूबाई स्काउट कमिश्नर जस्टिस रे हसन फिरोज का कहना था कि आज से मुल्क में मरका हक जश्न आज़ादी तकरीबा का अगज़ किया जा रहा है इस सिलसिले में सिंध बुआई स्काउटस एसोसिएशन ने वर्ड स्काफ डे मिनाकर जश्न आज़ादी की तकरीबात का अगज़ किया है जो खुश आयद बात है स्काउटस तहरीक से वाबस्ता नौजवान मुस्तबिल के मेमार हैं वक्त पड़ने पर ये नौजवान वतन की हिफाजत के लिए सीसा पिलाई हुई दीवार साबित हो सकते हैं सूबाई स्काउट्स सेक्रेटरी सैयद अख्तर मीर ने इस्तालिया कलिमात अदा करते हुए स्काउट स्काफ़ की तारीख पर रोशनी डाली और कहा कि नौजवानों को बाकिरदार बनाना और मुफीद होना बहुत ज़रूरी है जो स्काउट तहरीक की तरबियत के जरिया ही मुमकिन है तकरीब में मेहमान खसूसी सिंध कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस जफर अहमद राजपूत को सूबाई स्काउट कमिश्नर जस्टिस रे हसन फिरोज़ और सूबाई सक्रेटरी सैयद अख्तर मीर ने स्कॉ पहनाया और उन्हें शील्ट पेश की इस मौके पर कायम मकाम चीफ जस्टिस ने जस्टिस रे शाहनवाज़ तारक को स्काफ पहनाया तकरीब में स्काउट वदा दोहराने के साथ साथ मिली नगमात भी पेश किए गए वाज रहे है कि सिंध बुआ स्काउट्स एसोसिएशन के जेर अहतमाम चौदह रोज़ा मर का हक जश्न आज़ादी तकरीबा के सिलसिले की ये पहली कड़ी थी